बीमारी जैसे शुगर बीमारी, बीपी बीमारी कभी खत्म नहीं होगा। तो बहुत से मरीज बहुत से इलाज करा के आते हैं, एक समय आएंगे सर यहाँ पे खत्म हो जाएगा, तो खत्म तो नहीं होगा। उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं और आप नॉर्मल जो लाइफ को जी सकते हैं, लेकिन दवा आपको रेगुलर लेते रहना पड़ेगा। तो पहली बात तो ये है। और इस बीमारी में क्या होता है कि सांस की नली जो है वो सक्रिय हो जाती है। तो नॉर्मल इतना अगर उसका सांस की नली तो बहुत टूट जाती है, उसमें सूजन हो जाता है, और फिर हम सांस लेते हैं और छोड़ते हैं तो फिर दिक्कत होने लगता है, जिससे कि उसका लक्षण आने लगते हैं। मेरी 4 लक्षण अगर मैं बताऊं तो दम्मा के, एक तो सांस फूलना तो सबसे पहला लक्षण है। दूसरा लक्षण है कि खांसी मरीजों को होता है। खांसी स्पेशली अगर किसी को रात में या सुबह सुबह उठ के ज्यादा होता है तो उसको दम्मा होने के चांस बढ़ जाता है। साथ में छाती में किसी को जकड़न है, और रात में बहुत सारे मरीज बोलते हैं कि घरघर की आवाज आती है, वो भी एक अस्थमा का लक्षण है। तो चारों में से कोई भी अगर है तो दम्मा हो सकता है। अब ये उसमें कि क्यों होता है, तो मरीज बोलते हैं हमको क्यों हो गया, उनको नहीं हुआ, हमको क्यों हो गया। लेकिन इसका कारण क्लियर तो नहीं है कि क्यों होता है, लेकिन मैं एक सिंपल बात बोलूँ तो ये समझ लीजिए कि कारण आप जब माँ के पेट में रहती है तभी से शुरू हो जाता है, उसी समय इसका शुरुआत हो जाती है। अब बाद में जो बाहर निकलते हैं, फिर हवा तो प्रदूषित है और बहुत सारी चीजों के एक्सपोजर के बाद दम्मा का रूप ले लेता है। तो ये किसी को भी हो सकता है। अगर फैमिली में किसी को है ब्लड रिलेटेड, किसी को तो थोड़ा ज्यादा चांस है होने का, लेकिन होने को किसी को भी हो सकता है, क्योंकि वातावरण तो सही नहीं है, हवा तो प्रदूषित है और बहुत सारी चीजों से एक्सपोजर हमारा हो रहा है, तो इसमें दम्मा हो सकता है। दूसरी इम्पोर्टेंट बात है कि इसकी डायग्नोसिस कैसे बनाते हैं, तो इसमें न ब्लड टेस्ट का रोल है न एक्सरे का रोल है। मरीज बोलते हैं सीटी स्कैन करा दिए, सब इसका कारण तो पता चल जाए। बस एक स्पायरोमेट्री टेस्ट होता है जो आप लोग बहुत लोग वहाँ पे कॉर्नर पे कराते हैं, जिससे पता चलता है कि सांस की नली में जो सिकुड़ा हुआ है वो कितना सिकुड़ा हुआ है, कितना सक्रिय हो गई है। बहुत ज्यादा सक्रिय है तो ज्यादा मतलब दम्मा है। तो स्पायरोमेट्री एक टेस्ट है, उसी से पता चलेगा। और कोई टेस्ट ब्लड और इसका टेस्ट नहीं होता है, कुछ कंडीशन में कराते हैं हम लोग, लेकिन मेन टेस्ट जो है वो सांस जो फूकने वाली टेस्ट है उसी में होती है। जो लास्ट पार्ट है कि ट्रीटमेंट के बाद तो ट्रीटमेंट